खास उपस्थित रहा था आ प्रसंगे अतिथि विशेष तरीके पधारेल, एसीपी श्री डॉक्टर मोहम्मद हुसैन हजरत मुफ्ती इमरान मुफ्ती खलीक साहेब मुल्लावाला मौलाना कारी मोहम्मद नफीस साहेब सिद्दीकी मोहम्मद अतीक सिराजवाला सहित बवाहिर यूथ फोरम ना कन्वीनर तथा सभ्यों साथ मैनेजिंग कमिटी ना होदेदारों मेंबरो तथा आमंत्रित मेहमान खास उपस्थित रहा था रिवॉत अजीज जुबेल वाला साथे सादिक काजल वाला काफ़ी मेहनत करने की जरूरत है हम लोगों को हमारे स्कूलें हमारे इदारे और अच्छे मजबूत बने क्योंकि हम ये देखते हैं कि आजकल जब एडमिशन ले जाते हैं तो मेरा तो काफ़ी बार इसमें गवर्नमेंट रहता है कि स्कूलों में जो हाथ के पेश आते हैं तो काफ़ी मुश्किलों का सामना करना पड़ता है उनको हमारा टीम भी पास नहीं को बचाने के लिए दुनिया को बनाने के लिए ऐसा माहौल भी होना चाहिए तो कहीं ना कहीं ये भी जरूरत है हमें कि इसके से और तो इसमें कोई हथियार की जरूरत नहीं इसमें पढ़ाई की जरूरत है मेहनत की जरूरत है तकलीफ आएंगी लेकिन उसका सामना करना और जब कोई चीज कोई ठान लेता है

पड़ोसी ने कहिए दोहे कोशिश रहेगी कि आप सब लोग जो आए हो कुछ न कुछ यहाँ से हासिल करके जाएं आप में से क्लास टेंथ और ट्वेल्थ में अभी एग्जाम दी हो रिजल्ट आया हो कितने बच्चे हैं साइंस वाले कितने बच्चे हैं इलेवेंथ के एग्जाम दिए हो रिजल्ट और उसमें पास हो फिर उसके बाद में हम लोग पढ़ते जब कुरान की आयत जब शुरुआत में की आप अल्लाह ताला की कौन कौन सी को हो तो ईमान बढ़ जाता है है ना और दूसरी बात जो मैं बात कर रहा हूँ लेना चाहिए क्योंकि और के बाद जो बहुत सारी फिल्म तो है, है लेकिन जब जो है हम लोग बहुत सारी चीजें जो तो हमारी क्यूरियोसिटी जो है हमारी दिमाग को तो मानता है जैसे बहुत सारे लोग टाइम के बारे में जानते होंगे कि जब कोई बड़ी चीज आ जाती है तो टाइम रुक जाता है

पहना बिल्कुल अलग है ये बात तो हम लोगों को बचपन में हमारी आ, मेरी अम्मी ने भी बताई थी कि कयामत के दिन जब अल्लाह ताला करीब होगा तब एक साल हजार साल के बराबर होगा वही तो टाइम का है तो इसलिए जो है नेचुरल हमारी जो नेचर है वही हमको अपील करती है कि हमको साइंस की तरफ जाना है સેમિનાર્સ યોજાય એના વિશે શું કહેશો બિલકુલ યુસુભાઈ અને એમના સમાજના શ્રેષ્ઠીઓએ ચાલુ વર્ષની ધોરણ દસ અને બારની વાર્ષિક પરીક્ષાઓ પૂર્ણ થઈ ત્યાર પછી બાળકોએ ક્યાં ફિલ્ડમાં જવું ક્યાં ડેસ્ટિનેશન ઉપર જવું એ બાબતે અસમંજસમાં હોય છે તો બાળકને પ્રોપર ગાઈડ કરવા સારું